अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स। खुशक खांसी के लिए घरेलू टोटके। खुशक खांसी आजकल आम है, जब तक बारिशें नहीं होंगी उस वक्त तक खुशक खांसी का जोर रहेगा। तो इसके लिए कुछ घरेलू टोटके जो मेरे नाजरीन के लिए तोहफा है कि वो इनको इस्तेमाल करें और इस मसले से निजात पाएं। नंबर एक, गर्म दूध एक गिलास में 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच देसी घी मिलाकर इसको मिक्स करके तो ये गरम गरम नीम गरम जो है ये इस्तेमाल करें। और ये रोज़ाना जो है दिन में 1 दफ़ा 2 दफ़ा ये अपनी रूटीन बना लें। इंशाल्लाह 1-2 दिनों में ही खुशक खांसी का केला कमा हो जाएगा। इसके अलावा गुड़ की डली 1 कप पानी में डालकर आग पर उसको पकाएं और जब वो शीरा सा बन जाए, गाढ़ा गाढ़ा शीरा सा हो, तो गरम गरम 2 चम्मच जो है वो शीरा चाट लें। ये बहुत ज़बरदस्त है और ये यानी कि बुखार के लिए भी मुफीद है और खुशक खांसी के लिए भी अच्छा है। इसके अलावा नीम गर्म दूध में जलेबी डालकर बनाएं। इसको दूध जलेबी कहते हैं, लेकिन दूध गर्म होना चाहिए। तो ये जलेबी खा के ऊपर से नीम गर्म दूध पी लें, तो इसमें मिक्स करके तो इस तरह, तो ये भी खुशक खांसी के लिए बहुत लाजवाब चीज़ है। बादाम और खजूर का इस्तेमाल करें, ये भी खुशक खांसी के लिए बहुत आला है। अब मैं छोटा सा नुस्खा बताता हूँ। सुहागा बरियां 100 ग्राम इसको पीस लें और उसके ऊपर 20 ग्राम शीर मदार डाल दें और इसको आग पर पका के खुशक करें। सुहागा बरियां भी हो जाएगा और उसमें शीर मदार जज़ब भी हो जाएगा। इसको बारीक पीस कर 1 चावल से 2 चावल तक ये सुबह शाम इस्तेमाल करवाएं। और काली मिर्च, सूंड और बड़ी इलायची के बीज निकाल कर ये 3 चीज़ें जो है ये बराबर वजन पीस लें और ये 4 रत्ती ये दवा यानी 500 मिलीग्राम का कैप्सूल शहद के साथ मिला के इसको चाट लें। तो इस तरीके से अगर आप अमल करेंगे तो कभी किसी डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी और घर में बैठे ही आप अपना और अपने बच्चों का, अपने अजीज़ो कारब का इलाज कर सकते हैं और इंशाअल्लाह इसको मुफीद पाएंगे। इसके साथ इजाज़त, वस्सलाम।